हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे हार्ट बीट के बारे में। व्हाट इज हार्ट बीट? वैसे तो एक जनरल अंडरस्टैंडिंग सभी लोगों के पास होती है कि हार्ट बीट एक्चुअली में है क्या, लेकिन अगर हमें एग्जाम में लिखना हो, किसी को समझाना हो टेक्निकल वे में, तो कैसे समझाएंगे? तो हार्ट बीट क्या है अगर कोई हमसे पूछता है तो हम कह सकते हैं हार्ट बीट इज द रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन ऑफ हार्ट टू पंप ब्लड टू लंग्स एंड रेस्ट ऑफ द बॉडी। मैंने क्या कहा? हार्ट बीट का मतलब होता है कि हमारा जो हार्ट है वो ब्लड को पंप करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होता है। उसके दौरान जो दो साउंड आते हैं जिनको हम लब और डब साउंड बोलते हैं, यही हमारा हार्ट बीट है। अब ये लब साउंड क्या है और डब साउंड क्या है? पहला साउंड है लब, सेकेंड साउंड है डब। अगर हम स्टेथोस्कोप से सुनते हैं हार्ट पर लगा करके तो कुछ ऐसी आवाज आपको आती है। सुना आपने कैसी आवाज आती है? तो यही है आपका लब और डब साउंड। जो फर्स्ट साउंड है वो है लब। लब का क्या मतलब है? लब साउंड जब प्रोड्यूस होता है जब हमारी जो एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व है, एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व में दो वाल्व आती हैं आपके, एक तो ट्राइकस्पिड वाल्व आती है, एक बाइकस्पिड वाल्व आती है जिसको हम मिट्रल वाल्व भी बोलते हैं। तो ये दोनों वाल्व जब क्लोज होती हैं वेंट्रिकल सिस्टोल की स्टार्टिंग के समय, जब ये साउंड प्रोड्यूस होता है। अब ये वेंट्रिकल सिस्टोल क्या होता है? तो आपको पता है हार्ट के 4 चैम्बर होते हैं। उन चारों चैम्बर में जो नीचे के 2 चैम्बर हैं उन्हें हम वेंट्रिकल बोलते हैं। और सिस्टोल का मतलब होता है हार्ट का कॉन्ट्रैक्शन। तो जब हार्ट के नीचे के 2 चैम्बर कॉन्ट्रैक्ट होना स्टार्ट होते हैं और ट्राइकस्पिड वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व क्लोज होती है, तभी ये साउंड प्रोड्यूस होता है जिसको हम लब बोलते हैं। ठीक है, तो ये था फर्स्ट साउंड। सेकेंड साउंड है डब। डब कब प्रोड्यूस होता है? ये प्रोड्यूस होता है जब आपकी सेमी लूनर वाल्व, सेमी लूनर वाल्व में कौन कौन सी वाल्व आती हैं आपकी? पल्मोनरी वाल्व और एओर्टिक वाल्व आपकी आती है। ये क्लोज होती हैं वेंट्रिकल डायस्टोल की बिगिनिंग के समय। वेंट्रिकल डायस्टोल मतलब तो हमारे जो नीचे के 2 वेंट्रिकल होते हैं वो जब रिलैक्स होते हैं। सिस्टोल का मतलब कॉन्ट्रैक्ट और डायस्टोल का मतलब रिलैक्स होता है। तो जब वो रिलैक्स होता है कॉन्ट्रैक्शन के फेज के बाद और सेमी लूनर वाल्व क्लोज होती है, तभी साउंड प्रोड्यूस होता है आपका डब। तो ये है सेकेंड साउंड। और यही दोनों साउंड जब हम स्टेथोस्कोप से सुनते हैं तो आपको सुनाई देते हैं, जो कि अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको सुनाया। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मुझे लगता है आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया है कि हार्ट बीट क्या है, लब डब साउंड ये क्या है। अगर आपको हार्ट के बारे में और डिटेल में समझना है तो मेरी सर्कुलेटरी सिस्टम वाली वीडियो देख सकते हैं। 2 अलग अलग पार्ट में मैंने बनाई हुई है, पार्ट 1 पार्ट 2। उसमें पूरा ब्लड फ्लो का प्रोसेस मैंने समझाया हुआ है। इसके अलावा हार्ट से रिलेटेड और भी कुछ कंफ्यूजिंग टर्मिनोलॉजी है, तो छोटी छोटी आपको वीडियोस उनके ऊपर भी मिल जाएंगी, वहां से भी आपकी कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगी। आई होप इस वीडियो में आपको हार्ट बीट बहुत अच्छे से समझ आ गया है। कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट्स में लिखकर जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।